खराब एलईडी बल्ब का एक एलईडी शॉर्ट करते हो तो ये वीडियो जरूर देखना। इस एलईडी बल्ब का एक एलईडी खराब है, विदाउट लोड वोल्टेज चेक करके दिखाएंगे। यहाँ पर देखिए 100 वोल्ट के आसपास वोल्टेज होना चाहिए, ये सही है। वोल्टेज को चेक करना बहुत जरूरी है। ड्राइवर अगर खराब होगा तो वोल्टेज ज्यादा आएगा, उस टाइम अब कोई भी एलईडी और एमसीबीसी लगाए कोई फायदा नहीं है, फिर से खराब हो जाएगा। विद लोड एलईडी का वोल्टेज 70 के ऊपर होना चाहिए। यहाँ पर ड्राइवर हमारा सही है, आप एक एलईडी भी लगा सकते हैं और पूरा एमसीबीसी भी चेंज कर सकते हैं। अभी एक एलईडी को शॉर्ट करके भी दिखाएंगे। उससे पहले आप अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना। चलिए एक एलईडी शॉर्ट करने के बाद वोल्टेज को फिर से चेक करेंगे। ये देखिए वोल्टेज जो है 70 वोल्ट के आसपास ही है, तो आप एक एलईडी शॉर्ट करके छोड़ सकते हैं, लेकिन आगे अगर और भी कोई कमजोर एलईडी निकलेगा तो वो खराब हो जाएगा।